अरे यार मम्मी, आप कैसे पिज्जा बनाते हो? कैफे जैसा टेस्ट तो बिल्कुल भी नहीं आता। यार मैं क्या करूँ, जैसा तवे पे बन जाता है मैं बना लेती हूँ। अरे यार, तो एक अच्छा माइक्रोवेव खरीद क्यों नहीं लेते? तुझे पता तो है यार हमारा बजट कितना कम है, कहाँ से आएगा एक माइक्रोवेव। ये देखो, डिस्काउंट चाचा का नाम नहीं सुना? ग्वालियर में सबसे अच्छे डिस्काउंट सिर्फ डिस्काउंट चाचा पे मिलते हैं। पर मैं इतना बड़ा माइक्रोवेव अकेले कैसे लेके आऊंगी? अरे तो होम डिलीवरी करा लो ना। अच्छा, होम डिलीवरी भी होती है? हाँ, ये लो, करा दिया होम डिलीवर आपका बजाज का माइक्रोवेव। महंगा तो नहीं आया ना? अरे नहीं नहीं, बिल्कुल अफोर्डेबल प्राइस में है। अच्छा, हाँ, तो अब बताओ, अब बना पाओगे ना कैफे जैसे पिज्जा? आज ही बना के खिलाती हूँ।